Assalamu alaikum and good evening to all of you. Myself, Naeem Akbar Channard, lecturer of computer science and counselor of IEEE Zavist Hyderabad. So welcome you all to IEEE Zavist Hyderabad webinar. So today's session will be delivered on the topic of applications of IoT Internet of Things. Before starting, please make sure the rules of webinar. Make sure your mic and video are closed. Make sure you will join the meeting with your name that is registered. Any sort of misbehaving in this session is not acceptable. Otherwise, you will not be able to register for any future webinar conducted by IEEE. So first of all, I would like to call Ms. Ikra Fatma to introduce the IEEE Zavist Hyderabad. Ms. Ikra Fatma, you can proceed now. Assalamu alaikum everyone. This is Ikra Fatma. Hope you all are doing good. I am here to represent Institute of Electronic and Electrical Engineers, IEEE. What is IEEE? IEEE, an association dedicated to advancing innovation and technological excellence for the benefit of humanity, is the world's largest technical professional society. It is designed to serve professionals involved in all aspects of electrical, electronic, and computing fields and related areas of science and technology that underlie modern civilization. And if you are technologically challenged, then this is the platform where you can take the heat. Benefits for the members: network with other technology professionals, establish a professional profile highlighting your accomplishments, join and participate in discussions on various technical interests, create a program to share and collaborate on projects, discover IEEE events and activities throughout the world. Benefits as a member: IEEE membership is about you being competitive and again taking your personal responsibility for your career. IEEE's benefits include venues, resources to learn through different sources, opportunities and tools for members to network and build valuable professional connections and hone leadership skills. These are essential for managing your career. Membership is more than what you receive. It's also about what you are giving back. When you belong to IEEE, you are also supporting a much larger mission. Benefits for students: e-library, certificate programs, online learning network, resource centers, chance learning with professionals from all around the world. Why publishing with IEEE? IEEE is by far the most cited publisher in new patents. According to recent studies by 190 Analytics LLC, IEEE journals and conferences proceedings received more than 96,000 patent citations, more than four times the number of citations of any other publisher. IEEE produces 30% of world's literature in the electrical and electronic engineering and computing science fields, publishing well over 100% reviewed journals. IEEE Resource Center benefits: access to valuable IEEE society and technical community content, access to content 24 hours a day, 7 days a week through an easy to use global portal, valuable peer reviewed technical products available at little or no cost, enhanced value of IEEE society membership. Most technical content available at no cost for society members in their respective resource center. Goals of IEEE: be a trusted source of educational services and resources to support lifelong learning, provide opportunities for career and professional development, enhance public comprehension of building and innovation, and seek after principles for their handy application. Inspire an overall crowd by building networks that advance specialized interests, advise public arrangement, and draw information to serve humankind.
drive worldwide advancement through expansive cooperation and the sharing of information. Our vision: we will be key to the worldwide technical network and to technical experts all around the world, and to be generally perceived for the contributions of technology and of technical experts in improving worldwide conditions. Our mission: we encourage technological development and greatness to assist mankind. Conveying on this plan, IEEE will encourage a shared domain that is open, comprehensive, and liberated from inclination, and will keep on supporting the quality, reach, and imperativeness of our association for people in the future. Thank you. Thank you, Kara Fatma. Thank you. I am really thankful to Syed Ahmed Raza to collaborate with IEEE Zabist Hyderabad and bringing us a very special speakers to Zabist students. I would also like to thank Dr. Naveed Junejo who gave his precious time for us, and I would like to call Dr. Naveed Ahmed to deliver their session. Dr. Naveed Ahmed, you can proceed now, please. Hello, assalamu alaikum. Thank you very much, Naeem sir. Naeem. Walaikum assalam, sir. Ji, Dr. Naveed here. Actually, let me know how I share the screen of the PPT. There is a more and full screen. No. So present. Clip. Present. Okay. Present now. Your entire screen. Okay. No. Let me see. Window. Sir, you can also select a window, and after you selecting window, okay. Sure. The pop-up box. Okay, so I have to select a window. Okay. Can you see my screen? Yes. Yeah. Sir. Okay. Today talk. Yes, sir. Thank you very much. IEEE. Thank you very much, Zabist Hyderabad, who gave me a time to talk about the new trend of the research, which is the Internet of Things. So we will talk basically the topic is related to application of Internet of Things, but in overall we will give a literature, what I say, the basics of the IoT. What is IoT? Who give the introduction of the IoT? From where? So what we need? Why we need in our daily lives and in the research side? So my name is Dr. Naveed Rahman, currently working in Computer Engineering Department, the University of Lahore. So our agenda today, the contents are the why we need IoT, what is the IoT, and the application of IoT, and the future scope. Okay. So need of IoT recently, why we need IoT. We need the device to... Sir, your screen do not show, kindly again use a screen. Stop sharing. Sir, your screen is sharing, but presentation was not open yet. So I think that's why not. Okay, just a wait, just a wait. Window. Is it okay? Sir, kindly open presentation in your computer. Yeah, I have opened. Your screen is sharing, but the same screen is sharing with us, the Google Meeting screen, not presentation. Just wait a minute. Let me see. Just resume the browser and open your presentation. Yeah, I have resumed the browser and the presentation. Okay, sir, I have to share the presentation. Okay. So, kindly share. Have you shared my presentation? Yeah, you can start to share, and I have stopped. Okay. So, today our agenda is a need of IoT. What is IoT? Applications of IoT and the future scope about the IoT and other research areas.
Okay, please, next. Next. So why we need IoT? The need of IoT is to interact, collaborate, and share experience of all devices with each other to overcome the human intervention in the machine cycle. Because recently, if we go for the industry or if we go into the companies or any, what I say, universities or any organization, there is human is working with the devices. So need of IoT, we have to overcome reducing the human interaction with the machines so machine directly can work easily. Okay. So basically, if we see this slide, show us the people running from one device to another device before the IoT. If we see the after the IoT, there is this, every device is connect with each other via internet, so they can share information with each other without the interaction of the human. Okay. So technology is advanced and convergence enabling technology, we can say there is the huge research areas for the computer science or IT department, IT related to IoT, big data, artificial intelligence, cloud computing, and so many simulation based many things. And we can even use the hardware with the software, but the very emerging technology is the IoT and the artificial intelligence. Okay. Yeah, if we go for the industrial revolution history, there is, if we see into the 18th century, there was the steam based machine. I think most of people read about that one into the physics basics. If we go from 19th to the 20th century into the industrial revolution, there was the electrical energy based on the mass productions. Okay. Late on the 20th century, then computer introduced. And mostly people going to the train the computer using programming and getting the help at the place of human using some skills on the program. Nowadays, in the 21st century, is totally work going for the artificial intelligence based. This is just a history evolution into the industrial side. Okay, this is a man who invented the word Internet of Things in 1999. This is the Kevin Eastman from USA. Okay, so what is the Internet of Things? The basically, if we see from this picture, there is a one internet cloud, which is connected with the devices which we are using into the, our home daily life. We can connect mobile, computer, these devices regularly, or even the different things which we have the internet access or the Wi-Fi system or the cellular system, we are using internet. But Internet of Things meaning here is that we can connect those devices which are not using internet, but they can use energy, electrical things or electronics things or devices. So they can exchange information, collaboration and exchange the data with each other. Like air condition or the water cooler or bulb or something else it can be. So the basic definition of the IoT is comprises things that can, that have the unique identities and are connected to the internet. Okay. So IoT mainly focus for the configuration, controlling and networking via the internet of the devices or the things. That devices can be those devices which we are traditionally used in our homes, like a water pump, utility meter, or can be a car engine or air condition like that one. IoT is a new revolution in the capabilities of the endpoint that can connect it to the internet. Okay. So the scope of IoT is not limited just connecting the things with the internet, but IoT also, what I say, allows us give a permission to communicate, exchange data for the controlling and the sharing of information. Processing of the data will provide us a various applications that are commonly used for the machine and users. So if we go for the Internet of Things, it means anytime, anywhere,
anyone or anything can be connected and thus share the information with the each other. So Internet of Things, if we go to the throughout the, this picture, there is a, actually this picture is not clear to my side because the slide is shared for by someone else. So Internet of Things can communicate connectivity anytime, anywhere, and the share the information. This Internet of Things is not a big thing. You don't think like that is a big thing or new research. You can, even the final year or the second year, third year, fourth year students of the computer science, communication, IT, electron, they can easily work to design a project and publish the works. Recently, I read some one paper from the, I think, DHA so far. The bachelor student designed a project for the wireless body area network for the medical health using IoT. They published a good paper. These are two students on the bachelor base. They published the paper into the IEEE Internet of Things. The impact factor is 9.03. So even you guys, me, even can do a, this work. Okay. Next, please. Yeah, this is the different definitions of Internet Things on marketing base and the technology base. For the marketing base, they are using just creating the device and then use what I say, they can sell into the market. We can say that is a marketing person, enabling communication between devices to exchange useful information that create new value for human needs. Okay, because why? Because the human cannot work for a long time, limited time. If I say the human can without rest, just it can work 3 hours, but machine can work more than 24 hours without any rest. Okay, so this even technology perspective, we already discussed the what is the definition, like exchange information and for the intelligence and controlling. This is for the technology perspective. If we go for the basic architecture of IoT, please next. Yeah, this is the general IoT architecture. It can be anything. If we go for the sensors, or we this that block square block diagram, if we go there, we can use Bluetooth, we can use Wi-Fi, we can use WiMAX, even we can use any cellular technology like a GPRS or GSM system. Okay, that if we use the GPRS or GSM chip, we have to register from the PTA. But these devices, Wi-Fi or Bluetooth or the WiMAX, we don't need to register with the PTA. Okay, Pakistan Telecommunication Authority. So that peripheral devices, any device where you are using, we are going to control, like air condition or home appliances system. Like before IoT, there was a Zigbee was using in the concept of the home appliances system. Internet version IP version 4 or IP version 6. This one IP version 6, why they are showing? Because the IP version 4 IPs are going to limited. So the cloud internet is going to use the nowadays, recently in the developed countries, they are using IP version 6. So these working can be connected with the local area, LAN, WAN, or any mobile networking or mobile ad hoc network or wireless sensor network, anything you can work on their side. Okay, please next. Yeah, challenges in the IoT. If we going to design the IoT, even one point from these 5 points, if we go for the research and we can do some novelty in any single point of these five, it's a big innovative work. Like a connectivity, devices have no problem of the quality of service. Quality of service means the services which you are going to design, for what purposes you are going. The IoT, it means that there will be the communication system between regular device which can connect from the, with Wi-Fi or Bluetooth or with any mobile system which we call the cellular system. Okay, so their connectivity remain stable. If we go use a, it means why connectivity is needed. If there is disconnectivity of internet or any your service, your information cannot be exchanged. If we are traveling into the, suppose sometime we are using mobile and we are traveling from one city to another on the motorway or the GT road, we are going to disconnecting our the signals from the towers, base stations. This is the issue. Even this in the IoT, you have to solve this one. Power, the battery is very important. As more as you have the battery power using IoT, or when even in the mobile, what I say, mobile designing or the base station designing or the laptop designing,
is more is better you can use with low cost. Okay, even we can increase the cost, but power can increase. The problem is the cost with the normal human being. Management, the system should be managed. Security, no one can hack your system. Rapid evolution, okay, that for rapid evolution, it means the evolution is changing from 1G, 2G, 3G, 4G, 5G, now working on the 6G. This is the rapid evolution into the communication. Okay, there is a different application of IoT. Okay, actually, sorry to say, I have no any time. I have a class at the 5 o'clock, so even I didn't make the lecture. Before I was in meeting, with urgently meeting, so I will say to Syed Ahmed Raza, please continue for the application. Okay. Thank you very much, sir. Give me a time for this webinar. Okay, thank you very much. Sorry for last time. Okay, sir. Thank you. Basically, application IoT in internet and web everyday life. हर चीज में जरूरत हो गई है आईओटी की. आपके पास इंटरनेट है, वहाँ पे आईओटी यूज करते हैं. आपके पास हेल्थ केयर है, वहाँ भी यूज किया जाता है आईओटी. इसी तरह इंडस्ट्री ऑटोमेशन पे भी आप यूज कर दो आईओटी. इसी तरह स्मार्ट सिटीज हैं, आईओटी बेस्ड सिस्टम यूज किया, फॉर एग्जांपल मोबाइल्स और मैनेजमेंट सिस्टम, डिस्कार्ड मैनेजमेंट सिस्टम, जो भी अर्थक्वेक आ जाए या कोई भी मतलब कंडीशन आ जाए एरर्स के, तो वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं. अच्छा, डेली लाइफ में आईओटी हमारे पास मोबाइल सिस्टम्स हैं, वहाँ यूज़ करते हैं. आईओटी इन एलिगेटर, जितने भी गार्डन है वहाँ पे हम पानी वाटर सप्लाई करना हो, एक आईओटी बेस पे हम एक मोबाइल से एक टाइमिंग चेक कर दें कि किस, फॉर एग्जाम्पल है सिर्फ AM मुझे गार्डनिंग करनी है, मतलब पानी सप्लाई करना है अपने गार्डन को, वहाँ पे मैं ऐसा IoT सिस्टम बनाता हूँ कि सिर्फ PM या सिर्फ AM मुझे इस टाइम पे मुझे वाटर सप्लाई करना है अपने गार्डन में. तो दिस इज़ IoT मोबाइल सिस्टम में मैं एक मैसेज जनरेट कर दूँ कि ऐसी जैसी मैसेज जनरेट होगा वो आपके डिवाइस के पास चला जाए, डिवाइस को एक्टिवेट कर दी, आपकी शॉपिंग ऑन हो जाएगी. दिस इज IoT एप्लीकेशन. इसी तरह हेल्थ सिस्टम में आपके पास आपकी हार्ट बीट, पल्स रेट, इस सारी IoT बेस्ड सिस्टम पे हो रहा है. सेम एज इंडस्ट्री ऑटोमेशन में IoT का मेन रोल, आपके पास जितने भी सिस्टम्स हैं या मशीन्स हैं या DCS सिस्टम है या जितनी भी आपकी ऑटोमेशन सिस्टम है, फॉर एग्जांपल आपके पास एक HMI लगी हुई है. HMI होती है ह्यूमन रिसोर्स इंटरफेस. किस तरह से आप इंटरफेस करते हो अपने IoT. अब IoT के बहुत सी आप एक कन्वेयर भी ऑन हुई हुई, एक मोटर भी ऑन हुई हुई है, तो उसको आप विथ IoT कैसे कंट्रोल करोगे, विथ इंटरनेट या अपने मोबाइल फ़ोन या टैबलेट, इसके भी आप उसको आप अपने इंटरफेस करा सकते हो. लेट्स सी, सो दिस इज सम एग्जांपल और IoT इंडस्ट्री ऑटोमेशन. इसी तरह IoT स्मार्ट सिटी, फॉर एग्जांपल लोकेशंस, मैप लोकेशन, दिस इज IoT, दिस इज मैप, इसी गूगल मैप, दिस इज IoT मैप. इट्स सेम एज IoT इन डिजास्टर मैनेजमेंट. आप पे अर्थक्वेक आता है, हमें फौरन पता चल जाता है कि अर्थक्वेक आने वाला है या आ रहा है, तो ये सारे जो सिस्टम बने हुए सब IoT. आप पे बस मैसेज जनरेट हो जाए, क्लाउड पे SMS आ जाए कि आपके पास अर्थक्वेक साइन भी आने वाला है या आ रहा है, तो वो सारी चीज़ें आपके पास सिस्टम के पास आना शुरू हो जाएगी टाइम टू टाइम. सेकेंड इज एवरी डे लाइफ, फॉर एग्जाम्पल IoT आपके पास एक AC है, उसको आप इंटरफेस कर दो एट योर होम, एट कंट्रोल फॉर मोबाइल, इस पर आपको टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज करना है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से इसको इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो, टेम्परेचर चेक कर सकते हो. इसी तरह आपके पास मोबाइल की इसके अलावा लोकेशन है, आपके पास कार की कि आपको किस तरह मूव करना है, वो आप इजीली आप उसको ईजीली आप उनको बता सकते हो लोकेशन किस तरफ की है. मैप, गूगल मैप, ये सब IoT बेस में ही आते हैं. एक स्ट्रक्चर है स्मार्ट सिटी के नाम से, कि इंटरनेट थिंग IoT इज स्मार्ट होम, स्मार्ट सिटी, एनर्जी एग्रीमेंट, इसके अलावा होम एप्लीकेशंस, कार्स एप्लीकेशन, स्मार्ट मैन्युफैक्चर, ट्रांसपोर्टेशन, ये हार्ट के, दिस इज़ huge IoT based application for this internet of things.
इससे हम अपने सिटी को कंट्रोल कर सकते हैं, उसकी वाटर डिस्ट्रीब्यूशन, वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम, वाटर डिस्ट्रीब्यूशन के हम हर सिटी का एक टाइम बार चेक कर लें कि IoT के भाई इस जैसे फॉर एग्जांपल स्टेट लेवल है ना, इसके यहाँ पे हम वाटर सप्लाई डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह होती है, उसका टाइम जैसे कल IoT के किस PM को पानी वाटर सप्लाई करना है। इसी तरह वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम, जितनी भी हमारे पास वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम है किस उसके भी हम टाइम बार चेक कर सकते हैं कि कब वो चीज़ उसको गेन करिए देन उसको अब तक मूव करे। इसी तरह स्मार्ट होम्स, आपके पास लॉट सिस्टम्स हैं, वो भी तो आपके पास मोबाइल पे सेट हो सकते हैं, उनके लॉक सिस्टम ऑन करना ऑफ करना, आप वेब पे जाओ अपनी लोकेशन दो एड्रेस दो देन वो ओपन कर दिया लोग, बस फिंगरप्रिंट फॉर एग्जांपल आप उस फिंगरप्रिंट पे IoT बेस्ड एप्लीकेशन सर्च कर सकते हो, उस पर हो सकती है। हेल्थ केयर मीन्स मोबाइल एप्लीकेशंस में आप अपनी हार्ट बीट फिंगर के ब्लड प्रेशर ये सब चीज़ें आप IoT पे फाइंड कर सकते हो। एम्बुलेंस के लोकेशंस या एम्बुलेंस गूगल मैप से आप उसकी लोकेशन बता दो कि वो आपको उस वक्त अवेल हो जाएगी। इसी तरह ट्रांसपोर्टेशन IoT ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम के फॉर एग्जांपल ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम में LEDs लगी, मतलब ट्रैफिक सिग्नल में आप ट्रैफिक सिग्नल लगा हुआ है कि जहाँ पे हमारे एरिया मतलब मतलब हमने जो बाइक कर दिया है कि इस रोड पे ट्रैफिक है वो थोड़ा हैवी है, तो हम उसके सिग्नल को इम्प्रूव कर दें, टाइम बार उसको बढ़ा दें जो 20 सेकेंड का उसको 50 सेकेंड कर दें, तो थ्रो मोबाइल थ्रो एप्लीकेशन और PC तो अपने जो भी डिपेंड करता है उस PC से हम इसी एप्लीकेशन को क्लिक कर सकते हैं। आपके पास वेक्टर्स की लोकेशन के गूगल मैप है आपके पास के आपकी गाड़ी कहाँ मूव हो रही है, ये सब IoT बेस्ड है। इसी तरह स्मार्ट मैनिफेस्टेशन रिपोर्ट्स आप अपने मोबाइल से उसको एक्सेस कर सकते हो, लेफ्ट राइट स्टेट आप जितने भी रिपोर्ट्स है सारे आप उसको IoT बेस बना सकते हो, जितने भी इंडस्ट्री कम्युनिकेशन से सब रिपोर्ट पे काम कर रहे हैं IoT बेस हैं सारे, आप उनको एक पार्ट दे दो पार्ट पर रिमूव करते हैं अपने वन एंड टू अदर एंड मूव होकर वापस अपनी होम पोजिशन पर आ जाते हैं। दिस इज़ अ स्मार्ट इंडस्ट्री कम्युनिकेशन मॉडल। इसी तरह सेम एज कार लोकेशंस आपकी कार कहाँ मूव हो रही है, डायरेक्शन क्या है, सब उसको आप IoT बेस कैप्चर कर सकते हो, एक पिन बार आता है वो कैप्चर करके बता देता है कि क्या है। इसी तरह एप्लीकेशन किसान है आप गार्डन में पानी सप्लाई करना हो या ट्रैक्टर हो या फीक देना हो उसको मतलब अपनी मॉनिटरिंग करना हो कि मेरे जो पानी सप्लाई कब किया था किस टाइम पर किया था और क्रॉप देने और उसको जो भी टाइम एप्लीकेशन में यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसमें हम सेंसर यूज़ कर सकते हैं कि IR सेंसर यूज़ कर लें या होम डिटेक्टिव सेंसर यूज़ हो सकता है इसमें। इसके अलावा आपके पास मॉनिटर सिस्टम भी यूज़ कर सकते हैं हम इसमें कि हमारे जो टेम्परेचर बता दे सराउंडिंग का, और इसके अलावा आप ह्यूमिडिटी टेम्परेचर बता ह्यूमिडिटी का बता दे। सेकंड ये कि कितने टाइम इसको पानी सप्लाई किया जा रहा है वो भी हम इसको प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी तरह होम एप्लीकेशन में आपके पास कॉफ़ी मैक रेफ्रिजरेटर एयर कंडीशन वाटर हीटर ये सब चीज़ें IoT बेस्ड हैं, उस पर काम हो रहा है और आप लोग यूज़ करते हो। जितने भी आपके पास AC हैं सब IoT बेस्ड हैं, उसको कंट्रोलिंग करना हो मोबाइल से कंट्रोल कर सकते हो, या कॉफ़ी मार्ग है उसको आप एक टेम्परेचर पे उसको रन कर सकते हो। इसी तरह एयर कंडीशन वाटर हीटर है वो भी IoT बेस है। मैनी एप्लीकेशंस हैं इन एवरी लाइव IoT यूज़ किए जा रही है, हम कर रहे हैं और करते रहेंगे आगे क्योंकि IoT एवरीथिंग IoT हर चीज़ IoT पे जा रही है, क्योंकि जितना ईजी हो रहा है वो सब चीज़ें IoT पे होती चली जा रही हैं। तो दिस इज़ आपके पास लोकेशन बताते हैं ट्रेन की लोकेशन ट्रांसपोर्टेशन कि भाई ट्रेन की लोकेशन है ट्रेन कहाँ से कहाँ मूव हो रही है वो सब चीज़ें हम उसमें बता सकते हैं। सही है लोकेशन बता दिया, हाँ ये लोकेशन बता दिया कि किस तरह मूव है ट्रैफिक के किस आप जो प्लेन है उसकी फ्लाइट की क्या हो रही है सभी सब IoT बेस पे है। लेट्स सी इन हेल्थ केयर, अब हेल्थ केयर में रियल टाइम डेटा बेस आपके पास आता है, दूसरा लॉक स्मार्ट केयर डिवाइस और स्टैंडर्ड एनालिसिस। आप क्या क्या प्रॉब्लम देख सकते हो इंडस्ट्रीज में
क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं आपकी इन हेल्थ केयर में? एक तो आप बार टाइम दे सकते हो हर की लोकेशन के, हम अपना रियल टाइम डेटा देख रहे हो कि रियल टाइम सम टाइम रियल टाइम हर्ट बीट 73 है या 74 है, सम टाइम 70 हो गए, तो दिस रियल टाइम फेस है इंडस्ट्रीज में हम ये चीज़ें फेस कर रहे होते हैं। स्मार्ट डिवाइसेस हैं जो हेल्थ केयर में यूज़ की जा सकती हैं, ब्लड प्रेशर, आपका ब्लड प्रेशर हो या आपके पास शुगर टेस्ट की मशीन, सभी सब IoT बेस पे हो गई हैं। दिस इज दी प्रॉब्लम बेस्ड बाय हेल्थ केयर इंडस्ट्रीज। नेक्स्ट इस IoT इन हेल्थ केयर सोल्यूशंस। सोल्यूशन क्या है कि हम अपने किस तरह से रियल टाइम को डेटाबेस पे चेक करें, वहाँ पे स्मार्ट सेट्स हम मॉनिटरिंग करते रहें, PCs पर डेटा अपन चेक करते रहें, और पिंच पॉइंट ये कि अपना जो डेटा एनालाइज करें किस तरह से डेटा हमारे पास आ रहा है उसका हम कैप्चर कर पाएँ। इसी तरह सेम एज एक एप्लीकेशन से कि हम अपने एक डिवाइस केयर कर लें, उसमें वाईफाई मॉड्यूल हमारे पास स्मार्ट का डिवाइस होना चाहिए, वाईफाई मॉड्यूल जनरेशन हो, स्मार्ट सेंसर लगे हों, बता रहे हैं को लोकेशंस को, और मतलब कनेक्टिंग वे हो, क्लाउड हो, रिमोट सिग्नल हो, स्मार्ट डिवाइस हो, हम PC है, PC से डिवाइस हम PC से कैप्चर कर पाएँ कि डेटा कहाँ पे मूव हो रहा है, कौन कौन सा डेटा है। इसके लिए फिर हमें सेंसर लगाना पड़ते हैं कि हम हेल्थ केयर में के अब फोर बार एक एम्बुलेंस एक आती है तो उस जैसे ही वो एंटर हो एक अलार्म जनरेट हो जाए या मैसेज जनरेट हो जाए कि कोई पेशेंट आया है, सही है वो SMS पे आप डॉक्टर के पास क्लाउड से वो मूव हो जाए। एक एप्लीकेशन ये भी हो सकती है स्मार्ट केयर डिवाइसेस में, लेकिन उसके लिए उसके पास क्लाउड का डेटा होना ज़रूरी है, मतलब वाईफाई होना ज़रूरी है। दूसरी बात उसको वो पाथ प्रोवाइड किया जाए कि लोकेशन किस तरह से मूव हो रही है। सेकेंड इज स्मार्ट सिटी। स्मार्ट सिटी में आपके पास मेन इशू इस वक्त ट्रैफिक मैनेजमेंट है। आप सिंगल है, एक सिंगल पे हमने टाइम बार सेट किया है कि 15 सेकेंड हर सिंगल को ऑफ करना है, ऑन करना है। अगर हम उसमें ये हम फेस करते हैं कि भाई एक एक पाथ पे तो ट्रैफिक बहुत एक तरह का स्टॉकली मतलब हैंग हुआ है, रुका हुआ है, और सेकेंड ए से स्मूथली घूम हो रहा है, तो हम क्या करेंगे उसके बाद टाइम को इंक्रीज कर दें। अब 15 सेकेंड या 25 सेकेंड कर लें, सही है उस रोक तक हमारे पास ट्रैफिक प्रॉब्लम ना हो। इसी तरह आपके पास हाउसिंग इशू, आपके पास इंटरनेट के इशू हो सकते हैं। अच्छा, वाटर एंड कंट्रोल मैनेजमेंट सिस्टम, फॉर एग्जांपल किस तरह से आप अपने जैसे हमारे पास सप्लाई होता है वाटर, तो वो किस तरह से कंट्रोल करें, टाइम बार सेट कर दें कि IoT पर किस तरह से उस वो एक लिमिट से दूसरे लिमिट तक ट्रांसफर किया जाए। दूसरी बात वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम एंड देन पोल्यूशन, ये सब चीज़ें हम फेस करते हैं स्मार्ट सिटी में। तो ये सब चीज़ें IoT बेस्ड हो सकती हैं, एक एक टाइम बार हम सबके लिए सेट कर दें तो बेहतर है। नेक्स्ट वन इस स्मार्ट ट्रैफिक सिग्नल। फॉर एग्जाम्पल मेरे फॉर एग्जाम्पल एक कैमरा मैंने कैप्चर कर लिया जिसमें 4 पार्ट्स हैं मेरे पास। अब मैं लोकेशन कैप्चर करूँगा कि किन पाथ पे ट्रैफिक बड़ा स्मूथली जाम है, तो मैं उस टाइम बार उस ट्रैफिक के टाइम बार को इंक्रीज कर दूँ थ्रू IoT। मैं अपने मोबाइल सिस्टम पे बना सकता हूँ एप्लीकेशन के फॉर एग्जांपल के मेरे पास के स्टेट लाइफ बिल्डिंग की तरफ वो हैंग हुआ हुआ है, तो वहाँ के टाइम बार को मैं इंक्रीज कर दूँ थ्रू मोबाइल फोन, थ्रू PC, थ्रू लैपटॉप, थ्रू टैबलेट, ये डिपेंड करता है। मैं ऐसी एप्लीकेशन डिज़ाइन करूँगा कि डेटा जैसे ही मेरे पास वहाँ पे आए वो फौरन मुझे इंडिकेशन दे दे कि मेरा इस पाथ का जो एरिया है यहाँ पे ट्रैफिक स्ट्रिक्टली जाम हुआ है, इसके टाइम बार बढ़ा दूँ। ये SMS मैं GSM पे ले सकता हूँ या ब्लूटूथ मॉड्यूल पे ले जाऊँ। दिस इज स्मार्ट ट्रैफिक सिंगल फॉर यूज के पे। अब डिफरेंट पार्ट्स हैं उसके, चाहो तो मैं क्लाउड पे ले सकता हूँ, क्लाउड को भी ले जाऊँगा, या मैं इसको थ्रो वाईफाई या GSM या ब्लूटूथ मॉड्यूल यूज़ कर सकता हूँ। सेकेंड स्मार्ट सिटी सिग्नल। अब लोकेशन मेरे पास एक तो मल्टी सिस्टम की है, सेकंड ये है कि मैं लोकेशन मेरी रोड की है, तो रोड मैप लोकेशन मैं कैप्चर कर सकता हूँ क्योंकि इन एरियाज को मेरा ट्रैफिक जाम है, वहाँ इन एरिया को मैं वर्क करूँ कि उसको कैप्चर करता जाऊँ कि किस से एरिया को हो रही है। सेकेंड यूज़ कर सकते हैं हम बेसिकली कि किस एरियाज पे हमारा सिटी पे ट्रैफिक का प्रॉब्लम आ रही है, तो वहाँ के मैं टाइम बार इंक्रीज कर सकता हूँ।
सिटी ए का मॉनिटरिंग सिस्टम चेक कर रहा हूँ, सिटी बी, ये एक फ्लो चार्ट में बताता हूँ कि इस एरियाज में ज़्यादा फ्लो हुआ है, इस एरियाज में काम है, तो मैं इसके टाइम बार के लिए मैं टैपेज सिंगल मुझे चेक करना पड़ेगा कि टाइम बार इनकेस क्या मिले, मुझे पता है कि स्टेट लाइट बिल लेना है यहाँ पर टैपिक यहाँ पर 20 सेकेंड रखूँ, बाकी ऑन सिटी के 50 सेकेंड चेक कर दूँ, तो सब ये सब IoT बेस्ड मॉनिटरिंग सिस्टम हो सकता है। सेकेंड इज स्मार्ट सिटी, आपके पास लोकेशन से आपके कार की लोकेशन से आ रही हो, आपके पास न्यूज़ की स्कूल्स की, वो पार्ट्स सारे मुझे चूज़ करना पड़ेंगे कौन कौन से एरियाज में कौन कौन से पार्ट्स की लोकेशन वक्का रहा है, तो ये सब चीज़ें मुझे कैप्चर करना पड़ती हैं कि कौन कौन एरियाज को कैप्चर किया जा रहा है और कैसे करते हैं। ये सब एप्लीकेशन है स्मार्ट ट्रैफिक सिग्नल की जो बेसिकली यूज़ किया जाती है, हम अपने IoT बेस पर यूज़ कर सकते हैं। जनरल एप्लीकेशन मैंने बताई है, लोकेशन बताइए ये कि अब इस एरिया ए, सिटी ए, सिटी बी, सिटी सी, ये लोकेशन है पूरी के कौन कौन से है, उस पर टाइम बार को इनकी स्कूल टाइम से, अब स्कूल टाइम के लिए जो रूट है उसके टाइम बार बढ़ा दें, इसी तरह ऑफिस टाइमिंग है वहाँ के टाइम बार को इनकी किया जाए जो बात है, इसी तरह हमारे पास कोई भी ऑफिस बिल्डिंग्स है वहाँ पे टाइम बार को इंक्रीज कर सकते हैं टाइम टू टाइम। IoT एप्लीकेशन, अब गार्डन है सही है, हमारे पास लेबर्स की कॉर्स है वो सारी हम मॉनिटरिंग कर सकते हैं, इसमें हम टेम्परेचर भी अपना कंट्रोल कर सकते हैं, इसमें अपनी ह्यूमिडिटी भी कंट्रोल कर सकते हैं, मैनी थिंग्स हम बेसिकली यूज़ कर सकते हैं हम IoT में, हम यूज़ किया जा सकता है। इसी तरह लेट्स सी मूव करते हैं कि IoT इन सॉल्यूशन क्या है कि हम इस पे हम कौन कौन से एरिया का, मेरे पास अगर गार्डनिंग कर तो वहाँ पे मेरे पास वहाँ का एक तो टाइम बार हो, इंटरनेट की एक्सेस हो, टावर हो, वो बता रहा हो कि लोकेशन बता रहा हो, और सेंसर्स लगे हुए हैं कि कौन कौन से एरिया को मैं कैप्चर कर रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल टेम्परेचर है, ह्यूमिडिटी है, आपके पास सोइल की लोकेशन से सोइल में कितना नमी है वो चीज़ हम चेक कर सकते हैं थ्रू IR सेंसर से, सही है, तो ये सब चीज़ें IoT बेस हो सकती हैं कि स्मार्ट इरिगेशन, स्मार्ट ग्रीन लाइन हाउस, ये गार्डन, ये सब IoT बेस इजीली हो सकती है। सेकंड इज ग्रीन हाउस, हमारे पास ग्रीन हाउस के लिए कौन कौन सी यूज़ कर सकते हैं IoT में, आपके पास कनेक्टिंग गेटवे होना चाहिए, एक्चुएटर होना चाहिए, सेंसर हो के उसको कैप्चर कर पाए कहाँ है, गेट्स होना चाहिए कंट्रोल कर पाए कि किस तरह से हमें ऑन ऑफ करना है स्विच को अपने, ये सब चीज़ें मैं अपने मोबाइल फ़ोन से कंट्रोल कर सकता हूँ, इसलिए मेरे वाईफाई होना कंपलसरी हो, यही अगर मैं PC पे मॉनिटरिंग कर रहा हूँ तो हो सकती है कि मुझे अपना के कब पंप को ऑन करना है, सही है, लाइट ऑन करनी हो गार्डन्स में किस तरह करनी हो, अपनी मोटर कैसे ऑन करनी हो, मुझे फैन कब ऑन करना हो, ये सब मैं IoT बेस पे यूज़ कर सकता हूँ, ऐसा सेंसर कंट्रोल सिस्टम इसके कंट्रोल और स्विच पे गेट लगा हो और किस तरह से मॉनिटरिंग हो रही हो। सेकेंड इज आर इंडस्ट्री ऑटोमेशन, मोस्टली जितना भी IoT पे इंडस्ट्री ऑटोमेशन पे काम हो रहा है क्योंकि सर्व IoT बेस हो चुका है, हम डेटा एंट्री करते हैं एम्प्लॉयज की मशीन बनाते हैं वो सब IoT बेस पे है कि अटेंडेंस मशीन है, अटेंडेंस मशीन में हम जितना भी डेटा आया रिमोटली हम अपने होम ऑटो में मतलब इस इंडस्ट्री मतलब वो क्लाउड पर चला जाए, क्लाउड से मैं सबका डेटा कैप्चर कर सकता हूँ, कितने लेबर हैं, कितना स्टाफ हमारा आ रहा है, कितने टाइम बार है, कितने टाइम से कितने टाइम तक उसने वर्किंग की, सारा इंडस्ट्री ऑटोमेशन हो सकता है। इंडस्ट्री ऑटोमेशन में आपके पास जितनी भी कंट्रोलिंग है फॉर एग्जांपल मोटर्स की वो आप IoT बेस पे सकते हो, तो मुझे एक कन्वेयर सक करनी है मोबाइल फ़ोन से, तो मैं ये करूँगा कि एक कंट्रोलर लूँगा, जैसे कंट्रोलर में Arduino फॉर एग्जांपल है, उसको मैं एक वाईफाई मॉडल से या वाईफाई मॉडल यूज़ कर लेता हूँ WPS जो भी हम Arduino में यूज़ करते हैं, उसको उसका पाथ दूं या उसका एड्रेस दूं थ्रू मोबाइल्स, तो अपनी मैं मॉनिटरिंग कर सकता हूँ इंडस्ट्री ऑटोमेशन के, मुझे इस मोटर को इस टाइम पे ऑन करनी है, जैसे ये फर्स्ट मोटर ऑन हो तो सेकेंड मोटर स्टार्ट हो जाए, तो ये सब कंट्रोलिंग मुझे सेट करना पड़ती है टाइम बार में ड्यू टू टाइम बार।
ये हमें सब चेक करना पड़ेगा अपने इंडस्ट्री ऑटोमेशन इंडस्ट्रीज में कि किस टाइम पर किस वेयर को ऑन करना है। एक कन्वेयर है वो 5 मिनट के बाद ऑन हो और 5 सेकंड मतलब 5 मिनट के बाद ऑन ऑफ होती रहे, तो ये सब टाइम बार मुझे चेक करना पड़ेगा अपने जो भी हम डेटाबेस बना रहे हों के या हम जो भी एक HMI पे डिज़ाइन कर रहे हों। बेसिकली HMI एक स्क्रीन होती है जहाँ पे हम अपना डेटा चेक कर सकते हैं, ह्यूमन रिसोर्स इंटरफेस होती है। तो बेसिकली ये चीज़ें इस सब एप्लीकेशन से IoT के कुछ चीज़ें हम यूज़ कर सकते हैं, कौन कौन सी चीज़ें हम इंडस्ट्रीज में किस तरह यूज़ कर सकते हैं वो सब चीज़ें मैंने बता दी। बेसिकली IoT बहुत फास्ट फील्ड है, आपके सिक्योरिटी सिस्टम्स हैं, सही है कि मुझे पता है कि 9 to 5 मेरी टाइमिंग है एक कंपनी की, जैसे 5 PM मेरा सिस्टम लॉक हो जाए तो ये सब मैं अपने सिस्टम पे बना सकता हूँ किस तरह से, एक टाइम बार मैं चेक कर दूँ कि किस टाइम से मेरा सिस्टम हो। तो मैनी थिंग फॉर यूज इंडस्ट्री ऑटोमेशन, आपके पास रोबोट्स हैं, सही है, एक कन्वेयर है, एक कन्वेयर आपको मूव करती है वन एंड टू अदर एंड, आप उसको अपना एक लोकेशन उसको लोकेशन दे दो कि आपको कहाँ से कहाँ मूव करनी है, वो सब चीज़ IoT पे सेट हो सकता है। अब सो टाइम बार बता दो कि इस रिपोर्ट का मेन बार ये है कि 1 सेकंड के बाद ये रिपोर्ट यहाँ मूव हो जाए, तो वो टाइम बार मूव हो जाएगा। तो बेसिकली IoT इंडस्ट्री ऑटोमेशन में आप अपना टाइम सेव कर पाते हो। मैं मोस्टली कंपनीज टाइम बार को सेव करना चाहती है, दूसरी बात है क्वालिटी, थर्ड इज कॉस्ट एफिशेंसी। जब रोबोट काम करेंगे क्वालिटी परफेक्ट हो जाएगी, कॉस्ट एफिशिएंसी भी कम हो जाएगी और सिक्योरिटी हमारी मॉनिटरिंग स्ट्रॉन्ग रहेगी, क्योंकि रोबोट में जो एक चीज़ उसको बिल्टिंग कर दी जाती है वो उस पर मूव करती है। फॉर एग्जाम्पल एक मेरे पास एक बॉक्स है उसको मूव कराना है, वो एक्जैक्टली उस टाइम को वन एंड अगर मैं उसी को कैप्चर करेगा और सेकेंड लोकेशन को जाकर उसी टाइम को मूव कर देगा, तो मेरे पास एक तो टाइम सेफ हो गया कि अब 1 सेकेंड में उसको हाफ एन सेकेंड में उसको वहाँ पे मतलब वहाँ पे प्लेसमेंट करनी है तो हाफ सेकेंड में ही करेगा, ये नहीं कि वो 40 सेकेंड या 50 सेकेंड में मूव करेगा। तो इससे क्वालिटी भी कंट्रोल हो जाएगी हमारी के किस तरह होती है, कॉस्ट का भी हमारे एफिशिएंसी कम हो जाएगी, लेबर कम हो जाएगी, सिक्योरिटी भी हमारी परफेक्ट रहेगी। सेकेंड इज सम एप्लीकेशन और डिस्क्राइब मैनेजमेंट, आपकी प्रिसेप्शन है किस तरह से आप प्रॉब्लम फेस करते हो, डेवलपमेंट कंट्रीज में कौन कौन से एरियाज हैं, क्या क्या चीज़ें हैं वो होती हैं, आप पहले हाई पोल्यूशन डेंसिटी पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर ये सब चीज़ें IoT डिस्क्राइब मैनेजमेंट में आ सकती है। तो ये दिस इज द मेन फन ऑफ आ डिस्क्राइब मैनेजमेंट सिस्टम, किस तरह से आप उसको सेव कर सकते हो, वेदर कंडीशंस को आप देख सकते हो IoT, अब हमारे पास वेदर की अपडेट आ जाती है कि जिस टाइम को रेन होगी नहीं, ये सब क्लाउड पर हमारा डेटा मूव हो रहा होता है। सेकेंड इज IoT इन केस ऑफ फोर्सेस एरिया, स्मार्टफोन है हमारे पास, सही है, वो आपको लोकेशन बता देता है कि इस एरिया में इस टाइम पे रेन होगी, आपको टेम्परेचर बता देता है कि इस सिटी इतना टेम्परेचर है, ये सब चीज़ें आपके पास बिल्ट इन है इन योर IoT बेस अलार्म सिस्टम है। फीचर्स में बेसिकली IoT यूज़ की जाती है एनर्जी सिस्टम हाईवी यूज, आपके पास जितने भी मीटर्स हैं वो सब थ्रू जितने भी आपके पास एनर्जी सिस्टम्स हैं या स्मार्ट मीटर सिस्टम है वो थ्रू IoT पे मूव होते जा रहे हैं। सिक्योरिटी सिस्टम्स हैं, आपके पास जितने भी बार टाइम है वो भी सब IoT पे जा सकते हैं। रियल टाइम मशीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये सब रियल टाइम मशीन आप फीचर्स इसको मैं यूज़ कर सकते हो। एनर्जी सिस्टम स्मार्ट एनर्जी मीटर्स IoT बेस पे बन सकता है कि आपके पास फॉर एग्जांपल रीडिंग है कि इस टाइम पे रीडिंग मेरा इस टाइम पे जो इस वोल्ट थे वो 220 थे लेकिन इस टाइम पे मेरे पास ये सब आप अपने मोबाइल डेटा मोबाइल पे कैप्चर कर सकते हो कि टेम्परेचर एम्पेयर, देन आपके पास इसके अलावा टेम्परेचर भी दे सकते हो, उसका एम्पेयर भी दे सकते हो, कितने एम्पेयर मेरे पास आ रहे हैं, वो सब चीज़ें एनर्जी सिस्टम में आ सकती हैं। सिक्योरिटी सिस्टम्स में आप अपना डेटा एनालाइज कर सकते हो, कौन कौन से एरिया को इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करना हो, कैसे देना हो, वो सब चीज़ें यूज़ की जा सकती हैं।
This is the IoT of application IoT. Any other question, please, then please share, write in check. Basically, traffic cameras, हमें उन एरिया को कैप्चर करना होगा अगर हम कैमरा सिस्टम यूज़ करते हैं कि किन एरियाज को कैप्चर करें इन कि हमें कैप्चर करना होता है कि अगर हम कैमरा मूव कर रहे हैं कि मुझे लोकेशन पता हो कि उस एरियाज में ट्रैफिक मेरा जो ट्रैफिक है वो ज़्यादा को हम कैप्चर कर पाऊँ. तो लेट्स सी, मुझे अपने टाइम बार के हमें लोकेशन की एक कोई हमें ऐसा लोकेशन वहाँ पे सेट करना पड़ेगा, कोई सेंसर लगाना पड़ेगा कि अब मेरे पास फोर रूट्स हैं ट्रैफिक के, कि मुझे पता कि फर्स्ट रूट पे मेरा ट्रैफिक नॉर्मल है लेकिन सेकंड रूट पे मेरा ट्रैफिक एक्जैक्टली जाम हुआ हुआ है. तो अब मेरे पास एक कोई टाइम बार या कोई मुझे एक एरिया या कोई ऐसा लोकेशन या लगाना पड़ेगा कि अगर इतनी बार पे ट्रैफिक जाम है, मतलब एक मैंने एक सेंटीमीटर पे या उसकी टाइम बार सेट कर दी कि अगर इतनी ट्रैफिक इतनी लोकेशन में इतना ट्रैफिक हैंग हो रहा है इस एरिया में तो उस एरिया का ट्रैफिक टाइमिंग बढ़ जाए. सो इसलिए हम वहाँ पे कैमरे कैप्चर कर पाएंगे कि किस कौन कौन के एरिया को यूज़ कर सकते हैं. हाँ, आईओटी में आप ट्रैफिक सिग्नल में आप आईओटी में कैमरा यूज़ कर सकते हो कि वो बार टाइम आप चूज़ कर लो कि इस ट्रैफिक इस रूट के लिए इस रूट का टाइम बार इंक्रीज कर दिया जाए. वो कैमरा आपको कैप्चर करके बता देगा कि यहाँ पे ट्रैफिक स्ट्रिक्टली जाम हुआ हुआ है. तो दिस इज अ मेस पॉइंट. इसके लिए हमें कैमरे इसके लिए हमें वाईफाई मॉडल या कोई सेंसर, मतलब वाईफाई मॉडल ब्लूटूथ मॉडल या जीएसएम यूज करना पड़ेगा ऐसा टू. एक्चुएटर मीन्स बेसिकली एक्चुएटर तुम्हारे पास एक तरह का मैकेनिकल वर्क के लिए यूज़ करते हैं हम लोग, सही है. अब तुम्हारे पास मोटर है जिस तरह एक्चुएटर एक तरह की एक्चुएटर है. फिजिकली वर्क आप मोटर हमारे पास रोटेट कर रही है वो सब एक्चुएटर में ही आएगी. बेसिकली एक्चुएटर मैकेनिकल वर्क के यूज़ किया जाता है. एक तरह की एक्चुएटर सेंसर्स होते हैं वो फौरन कैप्चर करते हैं कि हमारे पास किस तरह से मूव हो रहा है. देखो सबसे एक क्वेश्चन था कि देखो सब चीज़ें आईओटी पे मूव हो जाएंगी तो हमारे लिए लेबर्स की कमी हो जाएगी. सब अगर जितनी भी चीज़ है हमारे पास अगर आईओटी पे हर चीज़ को मूव कर दिया जाए तो लेबर्स की कमी हो जाए, लेबर हमारे पास कम हो जाएगी क्योंकि जितने भी रोबोट्स हैं वो सब काम करें ऐसा लेबर. तो एक तो प्लस पॉइंट ये होगा कि हमारे पास जो टाइम बार होगा वो इंक्रीज हो जाएगा. हम एक लेबर से 5 आवर काम ले सकते हैं लेकिन जब हम रोबोट लगा देंगे तो हम उससे 10 आवर्स 11 आवर्स टाइम बार भी इंक्रीज हो जाएगा और सेफ्टी भी हमारी परफेक्ट होगी क्योंकि वो एक्यूरेट 1 mm² मूव कर सकता है. दूसरी बात यह है कि मशीन की एक्यूरेसी परफेक्ट हो जाएगी. एक क्वेश्चन यह है हाँ इंटरनेट थिंक हाँ सुडेट की सिस्टम में हम अपने वहाँ पे अपने लिए टाइम बार सेट कर लें कि अगर साइबर के लिए कि साइबर सिस्टम के लिए कि इस बार के अगर हम एक असाइन कर दें एड्रेस के इस आईओटी में कि अगर जैसे मोबाइल्स है एप्लीकेशन बनाई मैंने और उसको एक टाइम बार को मैं सेट कर दूँ कि भाई इतने परसेंट इसमें अलाउ हो सकते हैं इसके बाद नहीं. तो दिस इज दी मेन ये आईओटी पे सेट कर सकते हैं या आप अपने डेटा बेस पर सिस्टम बना सकते हैं उनका डेटा दे सकते हैं. आईओटी पे डेटा रिकवर हो सकता है लेकिन उसके लिए सबमिफिकेशन हमारे लिए होना जरूरी लाजमी है. अब तुम कौन कौन सी एप्लीकेशन यूज कर रहे हो, रियल टाइम एप्लीकेशन यूज कर रहे हो या जैसा एप्लीकेशन. अब सेंसर्स हैं, अब कुछ सेंसर है रियल टाइम डेटा कैप्चर करते हैं, कुछ उसको मेमोरी में टाइम टू टाइम आए होते हैं सेफ होते रहते हैं. तो हमें वो जो डिवाइस यूज हो रही है वो हमें कैप्चर करना पड़ेगा कि वो हमारे डेटा को रिकवर कर पाएंगे. तो लेट्स सी, आई थिंक सारे क्वेश्चंस का आंसर मैंने दे दिया है. हाँ
डिपेंड योर नॉर्मली बेसिकली पावर पे डिपेंड करता है तुम्हारे रियल टाइम 2 मिनट 3 रियल टाइम वो कैप्चर कर पाता है, देन उसके बाद नहीं कर पाएगा। वो कैप्चर टाइम ही हमें देखना पड़ेगी रियल टाइम कितनी है पावर्स की। अब रियल टाइम में कैप्चर करता हूँ कुछ सेकेंड्स में अपना रियल टाइम वो कैप्चर करते हैं, उसके बाद उसको भूल जाते हैं, कुछ नहीं कर पाते एट अ टाइम। वो कुछ सेंसर्स ऐसे होते हैं वो रियल टाइम डेटा उसी पर शो करते हैं, देन कुछ मिनट के बाद वो अपने डेटा ही भूल जाते फॉरवर्ड कर जाते हैं। वो कंडीशंस हमें देखना पड़ते हैं कौन से हम रियल टाइम डेटा को कैप्चर कर पाए। एनी अदर क्वेश्चन स्टूडेंट, कैन यू आस्क मी? स्टूडेंट कोई क्वेश्चन हो काइंडली मुझसे पूछ लीजिए फिर से। फिर मुगल बेटा स्पेशल डिवाइस फॉर कनेक्शन आईओटी में तुम्हारे पास मोबाइल एप्स, तुम्हारे पास मोबाइल फोन्स हैं, इसके अलावा आपके पास एचएमआई भी है, वाईफाई मॉड्यूल्स हैं जो आईओटी बेस में यूज़ होते हैं, क्लाउड सिस्टम्स हैं, ये सब बेसिकली यूज़ की जा सकती है तुम्हारे स्पेशल डिवाइस इंटरनेट कनेक्टिंग ऑफ इंटरनेट आईओटी में। अब तुम ये सेंसर यूज कर रही हो उसके साथ कैसे कनेक्ट किया जाए? व्हाट आर द बेस्ट 5G मॉडल फॉर आईओटी? बेस्ट 5G, अब तुम ESP एक आता है हमारे पास मॉडल जो हम बेसिकली यूज करते हैं वाईफाई मॉडल के लिए, ESP के नाम से आता है जो बेसिकली यूज किया जाता है, जो हम अपना वाईफाई मॉडल पे यूज कर सकते हैं। अगर तुम ऐसा प्रोजेक्ट के लिए आपसे पूछिए तो वो ESP सेंसर एक वो होता है मॉडल, वो आप यूज कर सकती हो उसमें। हाँ नॉट MC के नाम से, थैंक यू सर के नाम से यूज कर सकते हैं। हाँ तुम अपने एड्रेस से लोकल एरिया नेटवर्क से कनेक्ट कर सकती हो उसको। मोबाइल डेटा के लिए तुम्हें फिर मोबाइल डेटा के लिए तुम्हें हॉट शीट ऑन करके उसका तुम्हें लोकेशन उसका तुम्हें हाँ उस पर कनेक्ट हो जाएगा। अगर तुम वाईफाई मॉडल नॉर्थ MC यूज करोगे तो वो कनेक्ट करोगे वाईफाई मॉडल से ऑन हो जाएगा। तुम्हें लोकेशन बताना पड़ेगी, उसका एड्रेस देना पड़ेगा जो तुम्हारे मोबाइल फोन का है ना, वो तुम दोगे तो वो कैप्चर कर लेगा। एनी अदर क्वेश्चन? बेटा ये PPT मैं शेयर कर दूंगा ITIN ग्रुप पे या IEEE के डॉक्टर महमूद ITIN उसको देख रहे हैं तो मैं उनको शेयर कर दूंगा PPT, आपके पास शेयर हो जाइए। एनी अदर क्वेश्चन? थैंक यू बेटा। Okay, thank you, sir, for delivering a very informative session for ZEBIST Hyderabad student. And I am really thankful to you because you gave many speakers for IEEE ZEBIST Hyderabad and also to ZEBIST students. Thank you, sir. Thank you very much, sir. So if you have any other question, you can ask on the chat box, otherwise we will end the session. Inshallah, we will come again with machine learning session on 3rd October. I think there is another webinar on 22nd October, Internet Protocol version 6 by Dr. Gordon Das. He is from Australia. Thank you, beta. Inshallah. Thank you, beta. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Okay. Allah Hafiz. 22nd October from 4 to 5 p.m. Allah Hafiz to all of you. Allah Hafiz. And you can leave meeting.